हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो चलिए आज मैं घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ। आज मैं कोई रेसिपी लेकर नहीं आई हूँ फ्रेंड्स। छोटी मोटी सर्दी जुकाम में दी जाने वाली घरेलू नुस्खा बच्चों को बहुत ही फ़ायदा करता है। बच्चे जब दवा नहीं खाते हैं तो आप इसे रात में 1 चम्मच दे सकते हैं। सर्दी जुकाम रात भर में ही गायब हो जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना इनको। तो हमने लहसुन लिया है, अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग और प्याज को हमने कट करके रखा है। तो हम सबसे पहले इनको कूट लेंगे। ये जो हमारा लहसुन और अदरक है इनको हम कूट लेंगे पहले अच्छे से। इस तरह से हम इनको अच्छे से कूट लेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को याद से प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो इस तरह से हम काली मिर्च, लौंग और दालचीनी को भी कूट लिए हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। पैन हमारा गरम हो रहा है और अब हम इसमें डालेंगे 4 चम्मच घी। घी हम डालेंगे इसमें। घी थोड़ी हार्ड हो गई है, हम इनको मेल्ट करेंगे। तो घी हमारा मेल्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं। और अब हम इनको थोड़ा हीट कर लेंगे। देख सकते हैं आप, सर्दियों में घी ऐसे ही जम जाती है, हार्ड हो जाती है। तो इस तरह हम इनको मेल्ट कर लेंगे। इस तरह से चम्मच से घुमाते हुए हम इनको मेल्ट कर लेंगे। देख सकते हैं आप। तो मेल्ट हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे कूटकर जो रखे हैं काली मिर्च, दालचीनी और लौंग को डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन और अदरक, इनको भी हम इसमें डाल देंगे। और ये प्याज है हमारा, प्याज को भी हम इनमें डाल लेंगे। और इनको हम पकाएंगे, इसमें घी में इनको अच्छे से पका लेंगे। आप देख सकते हैं, इस तरह से हम इनको चलाएंगे। इस तरह से हम इनका कलर बिल्कुल रेड कर लेंगे। इस तरह से बीच बीच में इनको चलाते रहेंगे हम। देख सकते हैं आप, कलर हमारा चेंज हो रहा है। 5 से 7 मिनट में ये हमारा रेड हो जाता है। अब हम इनको थोड़ी देर और पकाएंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं बिल्कुल चेंज हो चुका है कलर। और अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और थोड़ी देर ऐसे ही इसी तरह हम चलाएंगे इनको। देख सकते हैं आप। तो ये हो चुका है हमारा और अब हम इनको छान लेंगे इस तरह से। साइड करके हम इनको प्रेस करके दबा लेंगे और छान लेंगे इनको। इस तरह से हम छन्नी से छान लेंगे। सर्दी जुकाम के लिए ये रामबाण औषधि है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसको। रात के टाइम बच्चों को देकर सुलाएंगी तो बहुत ही फ़ायदे करते हैं। आप देख सकते हैं, जब आपका बच्चा दवा नहीं पी रहा है तो आप इनको दे सकते हैं। ये आप रीयूज़ कर सकते हैं। ये जो प्याज है ये आप रीयूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप मिक्सचर खा रहे हैं या फिर कोई भी
चिप्स या फिर कुछ भी खा रहे हैं उसमें आप रीयूज़ कर सकते हैं। तो तैयार है हमारी होममेड औषधि। आपको कैसी लगी हमारी ये वीडियो फ्रेंड्स, आप हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।